जब निकल पड़ू सीने में धधकती अंगार रहे, बड़काल दुश्मनों पे गिरू मुख से निकलती ललकार रहे, कटे शीशों का अंबार करूं जब तक हाथों में तलवार रहे, रण विजय का वर्ण करूं एक लिंग जी की जय जयकार रहे, लहू में मेरी ज्वाला ताप करे, मन शत्रुओं का भयंकर काम करे, काने काने से आती ये आवाज रहे, मेरी माँ बोम हमेशा आजाद रहे।